हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि अब सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं और कुछ दोस्तों ने गर्मियों में बर्ड के लिए ठंडा पानी रखा था और उन्होंने अब ठंडे पानी को हटा दिया होगा, लेकिन आप उन्हें हटाइए मत। उनकी जगह उसी पानी को थोड़ा सा निकाल करके सुबह उसमें थोड़ा गर्म पानी ऐड कर दीजिए ताकि उसमें से बर्ड आराम से पानी पी सके। और उनके लिए खाने के लिए बाजरे का भी इंतज़ाम कीजिए जैसा कि हमने किया है। और जैसा कि आप हमारी वीडियो देख रहे हैं तो आप भी एक बर्ड लवर होंगे। थैंक यू।